तो दोस्तों, आपका अपना डॉक्टर मोहम्मद हनीफ जवाल सनी आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, खुशक खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और तर खांसी के लिए टैक्सोलाइन आईवी लीव शरबत का इस्तेमाल करें। ज़बरदस्त और बेहतरीन बाकमाल टैक्सोलाइन खांसी, काली खांसी, खुशक खांसी और नज़ले ज़ुकाम के लिए और सीने की जकड़न के लिए टैक्सोलाइन आईवी लीव शरबत का इस्तेमाल करें। ज़बरदस्त है। गले की खराश, सांस की नालियों का बंद हो जाना और सांस का बंद होना, खुश्क व तर खांसी के लिए टैक्सोलाइन इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए यकसा मुफीद है टैक्सोलाइन शरबत। इसका तरीका इस्तेमाल 2 चम्मच खाना खाने के बाद सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम टैक्सोलाइन शरबत का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, रहा मसला कीमत का, तो कीमत है इसकी 210 रुपये। हर मेडिकल स्टोर पर दस्तयाब है टैक्सोलाइन शरबत। खुशक खांसी, तार खांसी, काली खांसी और सीने की जकड़न के लिए बेहतरीन और बाकमाल है। आपका अपना डॉक्टर मोहम्मद हनीफ जंजुआ अल हुसैनी। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके।